तो आज मैं आपको खांसी की एक बेहतरीन फायदेमंद घरेलू दवा बताने जा रही हूँ। ये दवा सूखी खांसी में सबसे ज़्यादा फायदेमंद है। इसके लिए हमें चाहिए पान के पत्ते, तुलसी के कुछ पत्ते, अदरक, काली मिर्च, अजवाइन। सबसे पहले हम पान लेंगे। ये देसी पान है। ये हमने अपने घर में गमले में लगा रखा है। इसके ऊपर हम इस अदरक के छोटे छोटे टुकड़े काट कर वो डालेंगे। उसके बाद आज थोड़ा सा अजवाइन डाल देंगे। जैसे हम लोग पान के ऊपर जर्दा, सुपारी वगैरह डालते हैं, वैसे ये अदरक के टुकड़े सुपारी हो गए। अजवाइन उसके उसका जर्दा हो गया। और ये इस काली मिर्च का पाउडर बना के रखा है। ये सब चीज फ्रेश है, तुरंत की बनाई हुई है। घरेलू या आयुर्वेद दवा में अगर आपका हर चीज फ्रेश हो तो वो जल्दी फायदा करती है। और कुछ तुलसी के पत्ते डालेंगे। इन सबको अच्छी तरह से लपेट कर, जिन किसी को भी सूखी खांसी है उनको खिला देंगे। सूखी खांसी में अक्सर गले में बहुत ज्यादा खिंच होती है, जिसके कारण वो खांसी से परेशान व्यक्ति खांसता रहता है, जो आपको सुनने में भी बहुत खराब लगता है, क्योंकि उनकी खांसी जल्दी बंद नहीं होती है। वो पूरे दिन खांसते ही रहते हैं उस खिचखिच की वजह से। ये खिलाने से उनकी खिचखिच बहुत जल्दी खत्म हो जाती है। इसे इस पान को कम से कम दिन में 2 से 3 बार दें। और इसके खाने के बाद 1 घंटे तक पानी ना दें। पानी जब भी पिए तो गर्म ही पिए। ये सूखी खांसी में रामबाण की तरह काम करता है। आप इसे आजमा कर देखें, बहुत फायदा करेगा। वैसे पान बहुत फायदे की चीज है। इसे किसी भी खांसी में दिया जा सकता है। कभी आप इसे बहुत 4-5 पान लेकर उसे अच्छी तरह से कूट कर उसका जूस निकाल कर भी खांसी वाले आदमी को दे सकते हैं। वैसे